बाकी सब कॉन्सोनेंट होवे रे। नुनु रे पांचे गो भवेल ए ई आई ओ यू बाकी सब कॉन्सोनेंट होवे रे। भवेल के पहले में एन लागे कॉन्सोनेंट में ये लागे रे। नुनु रे पांचे गो भवेल ए ई आई ओ यू बाकी सब कॉन्सोनेंट होवे रे। ए बी सी डी छब्बीस या छरा छब्बीसो या छरा अल्फाबेट होवे रे। नुनु रे पांचे गो भवेल ए ई आई ओ यू बाकी सब कॉन्सोनेंट होवे रे। भवेल के पहले में एन लागे कॉन्सोनेंट में ये लागे रे। नुनु रे पांचे गो भवेल ए ई आई ओ यू बाकी सब कॉन्सोनेंट होवे रे। एन एप्पल एन एलिफेंट हाँ ये सब भवेल होवे रे। नुनु रे ये कैट ये चौक ये चेयर ये सब कॉन्सोनेंट होवे रे। ए बी सी डी छब्बीस या छरा छब्बीसो या छरा अल्फाबेट होवे रे। नुनु रे पांचे गो भवेल ए ई आई ओ यू बाकी सब कॉन्सोनेंट होवे रे। धन्यवाद। हो गया कुछ लेकर जाएंगे।